और इस बीच बड़ी खबर आपको बता दें, यूपी के कोडीन कफ सिरप मामले में फरार मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल को भारत लाने के लिए कवायद शुरू हो गई है। लुकआउट नोटिस जारी कर दिया गया है। कफ सिरप तस्करी मामले में 4 आरोपियों के लिए लुकआउट नोटिस जारी हुआ है। वाराणसी पुलिस की एसआईटी ने शुभम जायसवाल, दिवेश जायसवाल, अमित जायसवाल और आकाश पाठक के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिया गया। केंद्रीय एजेंसियों के जरिए शुभम को भारत लाने की कार्रवाई शुरू होगी। इस मामले में ईडी भी पहले से ही जांच कर रही है।